Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Praise you, Jesus of Nazareth. Praise your holy name, King of glory. Hallelujah. Praise your holy name, King of glory. Praise your holy name, Yahusha HaMashiach. Yahusha, our King, we praise your name. Yahusha HaMashiach, we praise your name. King of kings, Lord of lords, we praise your name. Holy One of Israel, we praise your name. Holy One of Israel, we praise your name. Yahusha HaMashiach, we praise your name. Yahusha HaMashiach, we praise your name. Yahusha HaMashiach, we praise your name. King of kings and Lord. King of kings and Lord of lords, we praise your name. Hallelujah. We worship you, worship you, worship you, worship you. We lift you up, Lord. We exalt you, exalt you. Worthy of honor and worthy of glory and worthy of praise is He. Worthy of honor and worthy of glory and worthy of praise is He. He has redeemed me by the blood of the Lamb, set my spirit free. Worthy of honor and worthy of glory and worthy of praise is He. Adar ke yogya hai, mahima ke yogya hai, stuti ke yogya hai wo. Adar ke yogya hai, mahima ke yogya hai, stuti ke yogya hai wo. Memne ke lahu se chhudaya mujhe, meri atma ko azadi di. आदर के योग्य है, महिमा के योग्य है, स्तुति के योग्य है वो. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Hallelujah. Sing hallelujah. My Jesus is alive. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice. And again I say, rejoice. Rejoice in the Lord. Hallelujah. Lord, we cherish your presence above anything else in this universe. Thank you, Lord. Lord, we pursue you desperately. We run after you, Lord. Hallelujah.
There is nothing worth pursuing in the world. हम तेरे पीछे दौड़ते हैं खुदावन, तेरी हजूरी की तलाश करते हैं, तेरे चेहरे के तालिब हैं खुदावन। हालेलुया, तेरे नाम की हम्द करते हैं, तेरे नाम की महिमा करते हैं खुदावन। हालेलुया, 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 हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस ऑफ नाज़रेथ, थैंक यू किंग ऑफ किंग्स एंड लॉर्ड ऑफ लॉर्ड्स। King of kings and Lord of lords. We thank you, thank you, thank you, thank you. Hallelujah. खुदावन, हम तेरे नाम की महिमा करते हैं, तेरी मदा सराही करते हैं खुदावन तेरे हजूर में। तू अपने अनुग्रह से ही खुदावन हमें अपने हजूर में आने देता है, अपने जोर से कोई प्रार्थना भी नहीं कर सकता। तेरी कृपा ना हो खुदावन तो कोई तेरे वचन की ओर मुड़ भी नहीं सकता। हम तेरी कृपा के लिए तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरी महिमा करते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं। हालेलुया लॉर्ड, वी वांट टू dwell in your tent, in your tabernacle all the time, for at your right hand there are pleasures forevermore, and in your presence is the fullness of joy. खुदावन तू अपने कलाम से हमारे संग बातें कर, खुदावन तेरे कलाम को डिपॉजिट कर, एक नई लेयर खुदावन तेरे कलाम की, तेरी हजूरी की हमारे हृदयों पे, हमारी सोल में डिपॉजिट कर खुदावन। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। भाइयों बहनों, मैं आपको एक वचन देना चाहता हूँ, एक बड़ा अद्भुत पैगाम है, लेकिन मैं पहले चाहता हूँ एक वचन पढ़े आप। शायद आपने कभी देखा नहीं होगा, ये बाइबल में ही है वचन, पढ़िए मेरे साथ। अय्यूब की किताब निकालें, बुक ऑफ जोब। बुक ऑफ जोब चैप्टर नंबर 5। प्लीज ये सारी आयतें लिखते जाएं बीच में, ताकि कोई बाद में जब सुनते हैं तो उन्हें वचन मिले। अय्यूब 5 अध्याय उसके 17 वचन से मैं आपके लिए पढ़ता हूं। अय्यूब 5:17, सुने, बिहोल्ड हैप्पी इज द मैन हुम गॉड करेक्टेथ, देयरफॉर डिस्पाइज नॉट द चेस्टनिंग ऑफ द ऑलमाइटी। हालेलुया, लिखा है, देखो कितना धन्य है वो व्यक्ति जिसे यहोवा करेक्ट करे। इसका मतलब है करेक्शन का रॉड लगाए, हल्का डंडा मार के सीधा करे यहोवा। वो व्यक्ति धन्य है, इसलिए यहोवा की ताड़ना को तुच्छ मत जान। अर्थात असली ओरिजिनल हिब्रू टेक्स्ट में लिखा है, एल शदाई की ताड़ना को तुच्छ ना जानना। तू धन्य होगा जब वो तुझे छिट्टी लगा के सीधा करे। अब पढ़ें 18, फॉर ही मेकेथ सोर एंड बाइंडेथ अप, ही वूंडेथ एंड हिज हैंड्स मेक होल। सुने ध्यान से 18 वचन, यहोवा ही जख्म देता है, यहोवा ही जख्मों को चंगा करता है,
यहोवा ही अफ्लिक्ट करता है, यहोवा ही तुम्हें कामिल करता है। आप शैतान को दोष देते हो ना बहुत सारी चीजों के लिए अपने जीवन में, है ना। मसीह लोग शैतान को दोष देते हैं, शैतान को डांटते हैं। शैतान बेचारा सर पकड़ के बैठ जाता है क्योंकि ये काम यहोवा कर रहा है आपके जीवन में। पढ़िएगा 5:18 हिंदी में, हिंदी में अगर कोई लिख सकता है प्रिंट कर सकता है वो भी कीजिए, इंग्लिश में भी कीजिए। 19 वचन पढ़े, ही शैल डिलीवर दी इन 6 ट्रबल्स, ये इन 7 दे शैल नो ईवल टच दी। अगर यहोवा की ताड़ना लेगा, यहोवा की शिक्षा लेगा, अगर यहोवा तुझे करेक्ट करे तो यहोवा के चरणों में अधीन होगा, तो यहोवा तुझे 7 विपत्तियों से, बुराइयों से बचाएगा। इन फैमिन ही शैल रिडीम दी फ्रॉम डेथ, अकाल में मृत्यु से तुझे बचा लेगा। इन वॉर द पावर फ्रॉम द पावर ऑफ द सोर्ड, तू लड़ाई में जाएगा तो तलवार तेरा नुकसान नहीं करेगी। Thou shalt be hid from the scourge of the tongue, जो बुराई करते हैं जुबान से, उनकी जुबान की स्कर्ज से तू बचा रहेगा। Neither shalt thou be afraid of destruction when it cometh, और विनाश से तू डरेगा नहीं जब विनाश आएगा। At destruction and famine thou shalt laugh, तबाही और अकाल के ऊपर तू हंसेगा। Neither shalt thou be afraid of the beast of the earth, जंतु से तुझे डर नहीं होगा। जंतु पता कौन है? अल्टीमेटली अल्टीमेट बीस्ट है सेटन, बीस्ट की किंगडम जो आ रही है। क्या लिखा 23 वचन देखिए कितना अद्भुत है। Thou shalt be in league with the stones of the field and the beast of the field shall be at peace with thee. 23 वचन पढ़िए, पत्थर भी तेरे संग बाचा मानेंगे। मालूम यहां पे क्या लिखा है? जो लोग पत्थरों के संग जादू टूना करते हैं, स्टोन्स को एस्टैब्लिश करके डीमंस के लिए स्टोन्स को डेडिकेट करते हैं, वो भी तेरा नुकसान नहीं कर पाएंगे। कब? जब तू यहोवा की ताड़ना सहेगा, यहोवा तुझे करेक्ट करेगा, तेरी ताड़ना करेगा, तेरी छिलाई करेगा, तेरी कटाई करेगा। आज एक बहुत अद्भुत पैगाम आपको दे रहा हूं, हर पैगाम ही अद्भुत होता है, यीशु मसीह का धन्यवाद हो। सुने ध्यान से, जशाया नबी की पुस्तक आइजाया चैप्टर 10 वर्स नंबर 27, जशाया 10:37 प्लीज टाइप कर दीजिए। यहां पे लिखा है एंड द योक शैल बी डिस्ट्रॉयड बिकॉज ऑफ द अनॉइंटिंग, जुआ जो है वो तोड़ा जाएगा अभिषेक के कारण। खैर मैं अभी जुए में नहीं जाऊंगा, वो बहुत गहरी शिक्षा हो जाएगी 1 घंटे की। मैं आपको सिर्फ छोटी सी बात बताता हूँ, आइजाया 10:27 में जुआ टूटेगा बिकॉज ऑफ द एनॉइंटिंग। और मैं बताऊँ यहाँ पे एनॉइंटिंग के लिए, अभिषेक के लिए यशाया एक बहुत यूनिक वर्ड यूज़ कर रहा है। अभिषेक के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला जो शब्द है वो है मासा, जिसका मतलब होता है तेल मलना, झसना तेल, मासा, जहां से मसाज निकलता है वर्ड। लेकिन यहां पे यशाया एक अलग वर्ड यूज कर रहा है मसा के लिए, एनॉइंटिंग के लिए वर्ड है शिमेन। शिमेन क्या है? फैटनेस ऑफ द एनॉइंटिंग। शिमेन है जैतून का बहुत गाढ़ा तेल, अनटच्ड बाय ह्यूमन हैंड्स, अनअडल्ट्रेटेड, प्योर ऑर्गेनिक ऑलिव ऑयल, थिक तेल। जब जैतूनों को एक पत्थर के अंदर रखा जाता है, बड़ी एक रॉक होती जो तैयार की होती काट के, उसकी साइड पे एजेस बने होते हैं, जैतून को रख दिया जाता है, फिर एक बड़ा पत्थर से उसे मारते हैं, कुचलते हैं जोर से। जब उसे जोर से कुचलते हैं तो जैतून के अंदर से गाढ़ा तेल छिटक के बाहर निकलता है, धार बन के, ततीरी की तरह। वो जो तेल है
उसे कहा गया शिमेन। हालेलुया। जैतूनों का, जिसे हम कह देंगे लाइफ, डीएनए गाढ़ा बिल्कुल, वो जो शिमेन है, फैट एनॉइंटिंग, फैट, हालेलुया, फैटनेस ऑफ द एनॉइंटिंग, जो कुचलने से निकलती है। कुचलने से वो अभिषेक पैदा होता है जो जुए को तोड़ता है। कुचलने से, कुचलने जाने से। यीशु मसीह को यशाया 23 अध्याय में क्या कहता है, यशाया 53 में, 23 में नहीं, आइजाया 53 सुनिए, लिखा है He is despised and rejected, यशाया 53 वर्स नंबर 3। He is despised and rejected of men, a man of sorrow and acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised and he we esteemed him not. Surely he hath borne our grief and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted. He was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquity, the chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. यीशु मसीह को कुचला गया, प्रेस किया गया, यीशु मसीह को जैतून की तरह बिल्कुल कुचल दिया गया, और यीशु मसीह में से ये अभिषेक निकला है, शिमेन, फैटी अनॉइंटिंग, फैटी अनॉइंटिंग, गाढ़ी थिक फैटी अनॉइंटिंग। ये जो गाढ़ा थिक फैटी अनॉइंटिंग ऑयल है, ये जुए को तोड़ता है। जुआ टूटेगा अभिषेक के कारण, जुआ टूटेगा कुचले जाने के बाद। अब मैं आपको एक भेद बताने जा रहा हूं, मेरे संग पढ़े मत्ती रचित सुसमाचार, उसका 24 अध्याय, मत्ती 24, हालेलुया, जय मसीह की सबको। पास्टर सतपाल जी, आपने मेरे पास नहीं आना था? मत्ती 24 उसके मैं 21 वचन से पढ़ता हूं, सुनिए ध्यान से। फॉर देन शैल बी ग्रेट ट्रिबुलेशन, एक्सक्यूज मी, देन शैल बी ग्रेट ट्रिबुलेशन Such as was not since the beginning of the world to this time, no nor shall ever be. एक ऐसी tribulation आ रही है, tribulation, अंग्रेजी का शब्द है tribulation, हिंदी में क्या लिखा है, सताव लिखा है। भाई और बहनों, ये सताव से कहीं बढ़ के है, भयंकर, एक भयंकर कलेश जमीन पे आ रहा है, भयंकर कलेश, एक ऐसा महाकलेश, एक ऐसा बड़ा संताप, एक ऐसी घनघोर पीड़ा जैसी ना कभी आई और ना कभी। और प्रभु क्या कहते हैं, एक्सेप्ट दोज डेज शुड बी शॉर्टन्ड, देयर वुड बी नो फ्लैश सेव, अगर वो दिन कम नहीं किए जाते तो कोई भी बचता नहीं जमीन पे। बट फॉर द इलेक्ट सेक दोज डेज शैल बी शॉर्टन, पर चुने हुओं के लिए, किनके लिए, चुने हुओं के लिए, संसार के लिए नहीं, जो उसके चुने हुए लोग हैं उनके कारण यहोवा परमेश्वर ने वो दिन छोटे कर दिए हैं। तो ये ट्रिबुलेशन जो है, घनघोर कलेश, ये पृथ्वी पे आ रहा है, ट्रिबुलेशन, हालेलुया। अब मैं चाहता हूं एक बहुत अद्भुत वचन आपको मैं देने जा रहा हूं, पढ़ें व्यवस्था विवरण 4 अध्याय, ड्यूट्रॉनमी चैप्टर नंबर 4, ड्यूट्रॉनमी चैप्टर 4 उसका 30 वचन। भाई और बहनों, ये बहुत गहरी बातें हैं परमेश्वर के वचन की, इन्हें अपने गले का हार बनाइए जो वचन मैं आपको देता हूं। व्यवस्था विवरण 4 अध्याय का 30 वचन से पढ़ें, ड्यूट्रॉनमी चैप्टर नंबर
4 verse number 30. सुने, when thou art in tribulation, बाइबल में सबसे पहले tribulation word यहां पे आया है, जिसे कहते हैं महाकलेश, जिसे कहते हैं सताओ, सुन लीजिए, भयंकर सताओ। अब प्रभु क्या कह रहा है, when thou art in tribulation and all these things are come upon thee, ये सारे श्राप हैं, लानते हैं जो वचन में लिखा है, अगर तू सताओ में जाए और ये सब घनघोर कलेश तेरे ऊपर आए, इवन इन द लेटर डेज, अंत के दिनों में। देखिए कितना अद्भुत और महान नबी था मूसा, हमारा पिता मूसा, हमारा पिता आज से लगभग 4000 साल से भी पहले ये बात सब हमारे आज के समय को देख रहा है, बल्कि अभी जो समय नहीं आया उसे भी देख रहा है। क्या कह रहा है, when thou art in tribulation and all these things are come upon thee, even in the latter days, अंत के दिनों में, जो दिन जिनों जिन दिन में हम जी रहे हैं, इन दिनों को परमेश्वर के भक्त मूसा ने देखा, और वो कहता जब तू इन दिनों में बड़ी ट्रिबुलेशन में जाए तो क्या कहता है, if thou turn to the Lord thy God and shalt be obedient unto his voice, कुंजी समझे, सताओ से आप कैसे बचेंगे, जो घनघोर कलेश जो ट्रिबुलेशन जमीन पे आ रहा है कैसे बचेंगे, पढ़िए Deuteronomy चैप्टर नंबर 4 वर्स नंबर 30, यहां पे क्या कहता है प्रभु का दास, क्या भविष्यवाणी है, अगर तू यहोवा परमेश्वर की आवाज के प्रति आज्ञाकारी होगा, यहोवा की आज्ञा मानेगा तो यहोवा तुझे बचाएगा। 31 वचन पढ़े, फॉर द लॉर्ड दाई गॉड इज मर्सीफुल गॉड, वो करुणा में ही परमेश्वर, वो तुझे बचा लेगा, he will not forsake thee, neither destroy thee, nor forget the covenant of thy fathers which he swore unto them, hallelujah, वो उस वाचा को स्मरण करेगा, किसे करेगा, कवनेंट को, जो उसने कवनेंट हमारे पुरखे इब्राहिम इसहाक और याकूब के साथ बांधा, इसराइल के 12 गोत्रों के साथ बांधा, वो कवनेंट स्मरण करेगा और तुझे महाक्लेश से, ट्रिबुलेशन से, ये ग्रेट ट्रिबुलेशन है, इसे ग्रीक में कहा गया मीगास थिलिप्सिस या मेगा थिलिप्सिस, थिलिप्सिस मैंने आपको कई बार बताया क्या शब्द है, अब सुनिए इब्रानी में ये शब्द क्या है। सबसे पहली बार ट्रिबुलेशन का जिक्र आता है व्यवस्था विवरण 4:30 में, इसकी भविष्यवाणी मूसा कर रहा है ट्रिबुलेशन के विषय में, जब आए तो तू क्या करना, यहोवा की ओर पलटना, उसके चरणों को खोजना, उसकी हजूरी को खोजना, उसके आगे गिड़गिड़ाना, उसकी आज्ञाओं में चलना, उसके वचन को, उसके टोरा को अपने गले का हार बनाना, उसकी कवनेंट से, वाचा से ना दाएं ना बाएं मुड़ना, तब तेरा परमेश्वर यहोवा क्या करेगा, तुझे छुड़ाएगा। हालेलुया। हिब्रू वर्ड क्या है, ग्रीक वर्ड है मेगास थिलिप्सिस, लेकिन ग्रीक वर्ड है जार, जार, H6862। हिब्रू लेक्सिकन में वर्ड नंबर है 6862, 6862 नंबर वर्ड है ये, और ये वर्ड आया कहाँ से है, जार वर्ड जरार से आया है, जो कि है हिब्रू लेक्सिकन में H6887, जिसका मतलब क्या है, सुने ध्यान से, टू क्रैम्प, टू अफ्लिक्ट, टू बिसीज, टू डिस्ट्रेस, टू ओप्रेस, द बर्थ पैंग्स, टू शट अप, टू बी इन अ स्ट्रेट, टू बी इन अ ग्रेट ट्रबल, टू बी इन अ वैक्सिंग सिचुएशन, दुख भोगना, चारों तरफ से घेरा डाला जाना, बड़े क्लेश में फंस जाना, बड़े दुखों के अंदर घुस जाना, बहुत सारी पीड़ाओं का उत्पन्न होना, एक जगह बंद हो जाना, कोई रास्ता ना निकले बाहर जाने का, एक बहुत बुरी समस्या में फंस जाना, ये है वर्ड का मतलब। जार जो वर्ड है, सुने ध्यान से, जार का मतलब है नैरो, टाइट प्लेस, एडवर्सरी, अफ्लिक्शन, एंग्विश, ट्रिबुलेशन, स्ट्रेट, सारो, ट्रबल, जार का मतलब है नैरो, तंग, टाइट, बहुत तंग, टाइट, बहुत तंग जगह, टाइट प्लेस, एडवर्सरी, दुश्मन, अफ्लिक्शन, पीड़ा, एंग्विश, आंसू, ट्रिबुलेशन, सताओ, स्ट्रेट, फंस जाना, बीच में
फंस जाना, कोई मार्ग ना मिलना, सौरव दुख बहुत बड़ा कलेश, ये है जार। और क्या कहा प्रभु यीशु मसीह ने, मत्ती रची सुसमाचार 7:14, यीशु मसीह कहते हैं स्ट्रेट इज द गेट एंड नैरो इज द वे दैट लीड्स टू लाइफ। स्ट्रेट इज द गेट, हालेलुया। कैसा है फाटक? स्ट्रेट। स्ट्रेट इज द गेट, ग्रीक वर्ड है थेलीबो, जिसका मतलब तंग, टाइट, बहुत बीच में से रगड़ के घिस के निकलना पड़ेगा आपको। एंड नैरो इज द वे, हुडोस, थेलीबो हुडोस वर्ड है, तंग मार्ग है, सकरा मार्ग है प्रभु का मार्ग, हालेलुया। जिस पथ पे हमें चलने के लिए बुलाया हमारे मुक्तिदाता ने, वो कहता एंटर थ्रू द नैरो गेट। हालेलुया, तंग मार्ग से प्रवेश करो। ये तंग मार्ग का प्रचार नहीं है आजकल, दुनिया घूम के देखो, प्रचारक लोग तंग मार्ग का प्रचार नहीं कर रहे हैं। अब सुनिए ध्यान से, यीशु मसीह का जीवन पारलौकिक है। जो जीवन यीशु मसीह ने पृथ्वी पे जिया, ऐसा जीवन कोई नहीं जी सका। यीशु मसीह का जीवन अद्भुत है, पारलौकिक है। फिर यीशु मसीह की शिक्षा पारलौकिक है, अद्भुत है, अलौकिक है। यीशु मसीह के काम, वो मुर्दों को जिला देता है, 4 दिन के मुर्दे को भी जिंदा करता है, वो अंधी आंखें खोल देता है, कोलियों को शुद्ध करता है, वो तूफानों को रोकता है, समुद्रों पे चलता है, भीड़ों की भीड़ को खिला देता है थोड़े से खाने से, एक बच्चे के लंच से, वो पानियों को दाखरसों में बदलता है, उसका हुक्म कायनात मानती है, उसके काम अद्भुत हैं, उसका जीवन पारलौकिक है। लेकिन भाइयों और बहनों सुने ध्यान से, हमारे लिए जो आशा है, अगर यीशु मसीह पृथ्वी पर आता, अद्भुत जीवन जीता, अद्भुत पारलौकिक काम करता, अद्भुत शिक्षा देता, उसके बाद मर जाता, तो संसार को क्या हासिल होता बताइए मुझे? क्या मसीहत दुनिया के जो बाकी मार्ग हैं या पंथ हैं उनसे थोड़ा सा बेहतर होती? बस तो बताइए मुझे, मनुष्य की आशा कहाँ छिपी है? पूरी मानव जाति के लिए मोक्ष का मार्ग कहाँ खुलता है? पूरी मार्ग मानव जाति के लिए रोशनी कहाँ से फूट के निकलती है? मोक्ष, उद्धार, निर्वाण कहाँ से पैदा होता है बताइए? भाई और बहनों सुने ध्यान से, संसार के लिए मोक्ष, छुटकारा, नया जीवन, स्वर्ग में दाखिला यीशु मसीह की मौत के द्वारा पैदा होता है। उसका जीवन पारलौकिक है, उसकी शिक्षा अद्भुत अनूठी है, उसके काम अद्भुत अनूठे हैं, लेकिन मनुष्य जाति की आशा है उसकी क्रूस की मृत्यु, उसकी अद्भुत मौत। हालेलुया, वो आपके और मेरे लिए है, वो जगत के छुटकारे के लिए अटोनिंग डेथ है, प्राश्चित की मृत्यु है जगत के पाप के लिए, संसार के छुटकारे के लिए, संसार के अपराध, संसार की गंदगी के लिए, बदकारी के लिए, संसार के श्रापों के लिए जो एकमात्र आशा है वो है सलीब। सलीब पे पारलौकिक मुक्तिदाता की अद्भुत मौत और उसका पताल में जाना और उसका मुर्दों में से जी उठना, ये है मनुष्य की आशा। लेकिन आपको मालूम, झूठे नबी, झूठे प्रचारक क्या प्रचार करेंगे? वो केवल यीशु मसीह के मिरकल के ऊपर प्रचार करेंगे, वो संपूर्ण सुसमाचार नहीं देंगे। क्योंकि मनुष्य किधर भागता है? मनुष्य के अंदर अपने कल को जानने की कितनी तीव्र इच्छा है। मैं अभी भविष्यवाणी शुरू करूं आपके लिए, जसवीर सिंह सुरिंदर ये आपके लिए होने जा रहा है, एंजेला ड्रोच मैं ये देख रहा हूं ये आपको मिलने जा रहा है, अमनदीप कौर आपके लिए ये होने जा रहा है, साहिल आपके लिए ये होने जा रहा है, बहादुर सिंह आकाश ये करने जा रहा, प्रभु ये दिखा रहा है, आप एकदम अपनी कुर्सियों के एज पे बैठ जाएंगे और आपके बटुए भी खुल जाएंगे बीज बोने के लिए। लेकिन अगर मैं आपको प्रचार सुनाऊंगा, भाई पाप छोड़, हरामकारी छोड़, गंदे काम छोड़, बदकारी छोड़, तंग मार्ग से प्रवेश कर, तू चौड़े मार्ग पे चल रहा है, चर्च में जा रहा लेकिन चौड़े मार्ग पे चल रहा है, अपना जीवन अर्पण कर प्रभु को,
अगर मैं बोलूँ ना तेरे बैंक अकाउंट में पैसे आएंगे तो आप बड़े उत्साहित हो जाओगे, अगर मैं बोलूँ तेरे दिल में यीशु मसीह आने वाला अभी आ रहा है वो, भाई और बहनों कहाँ झूठ की ओर सुसमाचार को ले गए लोग। संत पलूस गलतियों की कलीसिया से कहता है ये लोग दूसरा मसीह, दे प्रीच अनदर जीसस, अनदर जीसस को प्रीच कर रहे हैं, दे प्रीच अनदर गॉस्पल एंड दे प्रीच अनदर स्पिरिट। पढ़िए गलतियों की पत्री, देयर इज अनदर स्पिरिट, गलतियों की पत्री पहला अध्याय पढ़े, देयर इज अनदर गॉस्पल एंड देयर इज अनदर जीसस। मैंने अपनी आत्मा में प्रभु से स्पष्ट सुना कि अमेरिका के बहुत सारे प्रचारकों ने कलाम को तोड़ा मरोड़ा है, जिनका अपराध, जिसका अपराध उनके सर पे है, उन्होंने सच्चे सुसमाचार को नहीं फैलाया, तोड़ मरोड़ दिया सुसमाचार को अमेरिकन टेली इवेंजलिस्टों ने, प्रॉस्पेरिटी प्रीचरों ने। वो कितने मशहूर क्यों ना, बड़े क्यों ना, मैं उनकी परवाह नहीं करता, ये मुझे यहोवा ने बताया। और वहाँ से यूरोप में, ब्रिटेन में, खास करके इस समय अब अफ्रीका में जो प्रचलन ये चला है सुसमाचार का, भाई और बहनों ये 1980 के बाद चला है, इससे पहले सुसमाचार ऐसे प्रचार नहीं होता था जैसे अब हो रहा है, गॉस्पल ऐसी नहीं थी, प्रचारकों का जीवन ऐसा नहीं था, प्रचारकों का जो प्रचार करने का विषय था वो ये नहीं था जो अब है। हालेलुया, क्रूस हटा दिया गया, क्रूस का बहुमूल्य लहू हटा दिया गया, हालेलुया, क्रूस और क्रूस पे मरने वाला बहुमूल्य मुक्तिदाता, उसका रक्त, उसकी शिक्षा, तंग मार्ग से प्रवेश करो, तंग फाटक से सकरे मार्ग पे चलो, क्रूस उठाओ, अपने आप का इनकार करो, शरीर शरीर की वासनाओं को क्रूस पे चढ़ाओ, अंधकार के वस्त्र उतार के ज्योति के वस्त्र पहनो, परमेश्वर के लिए धार्मिकता और पवित्रताई का जीवन जियो, पवित्रताई में चलो, बिना पवित्रताई के कोई परमेश्वर को देख नहीं सकता। उन्हें आज लोग सिर्फ प्योरिटन्स कहते हैं, अगर आप थियोलॉजी पढ़ोगे तो उसमें आपको मिलेगा, जो लोग पवित्रताई का प्रचार करते थे उन्हें थियोलॉजी ब्रांड करती है, आज कहती देवा प्योरिटन्स, वो परमेश्वर की रास्तबाजी, परमेश्वर की पवित्रताई का प्रचार करते थे। जो भी राष्ट्र देश सुसमाचार को तोड़ेगा मरोड़ेगा, वहां के पासवान, वहां के लीडर चर्च तोड़ेंगी मरोड़ेंगी, यहोवा उनका बैंड बजाएगा, ये गारंटी दे रहा हूं आपको, हिस्ट्री पढ़ के देख लो आप। उन राष्ट्रों के ऊपर, उन कलीसियाओं के ऊपर श्राप आता है जो यहोवा के सच्चे कलाम को अपनी ट्रेडिंग के लिए, अपने बिजनेस के लिए तोड़ते हैं और मरोड़। और ऐसे लोग हैं जो कलाम को पढ़ते नहीं है, गहराई से जानते नहीं वचन में लिखा क्या है, उन बड़े मशहूर पास्टरों की शिक्षा को ले लेते हैं कि जैसे यहोवा का वाक्य हो। प्रभु यहोवा क्या कह रहा है, प्रभु यहोवा कह रहा है अगर तू मेरी ओर पलटेगा, हालेलुया, मैंने तेरे संग वाचा बांधी है, मैं अपनी वाचा को स्मरण करूंगा, व्यवस्था विवरण 30:4-31 में। आपको मालूम ये वाचा रेनबो है यहोवा की, इंद्रधनुष जिसे कह देते हैं रेनबो, ये है 7 oath, 7 कसम जो यहोवा ने खाई हैं अपनी वाचा, अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने की। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये ट्रिबुलेशन आती क्यों है, ये ट्रिबुलेशन 7 साल की तो आएगी जो आएगी जगत पे, ये ट्रिबुलेशन आपके जीवन में भी आती है, विश्वासियों के जीवन में आती है ये ट्रिबुलेशन। ये क्यों आती है ट्रिबुलेशन, सुने, पढ़िए न्यायियों की पुस्तक, न्यायियों की पुस्तक निकालें, जजेस चैप्टर नंबर 10। क्यों आप सताव के अंदर धकेले जाते हो, वजह क्या है, पढ़ो न्यायियों की पुस्तक 10 अध्याय और उसके 13 वचन से पढ़ो, जजेस चैप्टर नंबर 10:13-14, न्यायियों की पुस्तक 10 अध्याय का 13 और 14, सुने क्या कहता प्रभु, येट ई हैव फॉरसेकन मी, तुमने मुझे त्याग दिया है, एंड सर्व्ड अदर गॉड्स, वेयर फोर आई विल डिलीवर यू नो मोर। प्रभु क्या कह रहा है, तुमने मुझे त्यागा है और तुमने दूसरे देवताओं की पूजा की है, इसलिए मैं तुम्हें छुड़ाऊंगा नहीं।
क्या कह रहा है प्रभु? पढ़ लो, ध्यान से पढ़ो, बाइबलें खोलो, अपनी वचनों को पढ़ो। प्रभु यहोवा कह रहा है, तुमने मुझे त्यागा है और तुमने दूसरे देवताओं की पूजा की है। जब जब इसराइल दूसरे देवताओं की ओर पलटा, उनके ऊपर भयंकर सजा आई। आज भी लोग मूर्ति पूजा करते हैं। विश्वासी, ये क्या है ये मूर्ति पूजा? पढ़ें एक वचन मेरे संग जल्दी से, यहाँ हम वापस लौटेंगे। जजेज न्यायियों की पत्री में से हम दोबारा पढ़ेंगे 10:13-14। पहले आप पढ़ें कुलिसियों की पत्री 3, कुलिसियों की पत्री 3, उसका 5 पढ़ें। कोलोशियंस चैप्टर नंबर 3:5, कुलिसियों 3:5 पढ़िए। हिंदी में, इंग्लिश में टाइप कीजिए बीच में। क्या कहता है प्रभु? प्रभु कहता है कुलिसियों 3:5, मॉर्टिफाई देयर फोर योर मेंबर्स विच आर अपॉन दी अर्थ, फर्निकेशन, अनक्लेननेस, इनऑर्डिनेट अफेक्शन, ईवल कंक्यूपिसेंस एंड कॉवेटसनेस विच इज आइडोलेट्री। हिंदी में टाइप कर दीजिए, इंग्लिश में भी। कुलिसियों 3:5, मॉर्टिफाई देयर फोर योर मेंबर्स, अपने शरीर के अंगों को मारो जो पाप करते हैं, जो अंगों के अंदर पाप की फितरत है उन्हें मारो, विच आर अपॉन दी अर्थ, जो जमीन पे हैं। वो क्या क्या हैं गंदे काम? फर्निकेशन, यदि कुआरा लड़का कुआरी लड़की से सेक्सुअल इमोरालिटी करता है उसे फर्निकेशन कहा जाता है, मैरिड करते हैं उसे अडल्ट्री कहा जाता है। अनक्लेननेस, अशुद्धता, इनऑर्डिनेट अफेक्शन, गंदे अफेक्शन, जैसे एक पुरुष पुरुष के साथ गंदा रिलेशन रखे, औरत औरत के साथ गंदा रिलेशन रखे, उसे इनऑर्डिनेट अफेक्शन। ईवल, बुराई, कंक्यूपिसेंस, गहरे अंदरूनी पाप, गंदे सोच, गंदे ख्याल, और आगे क्या लिखा है? कॉवेटसनेस। कॉवेटसनेस क्या है? लालच, ग्रीड, पैसे की लालच, ये है मूर्ति पूजा। पैसे का लालच, धन का लालच, कोठी गाड़ी बंगलों का लालच, रियल एस्टेट का लालच, संसार की चीज़ों का लालच, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स का लालच, ये मूर्ति पूजा है। लोभ मूर्ति पूजा है, और रियल एस्टेट मिलने जा रहा है, और बंगले मिलने जा रहे हैं, और गाड़ियां आने जा रही हैं, और पैसा, और इंक्रीमेंट, और म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट, और स्टॉक में इन्वेस्टमेंट, और इधर और इधर और थोड़ा और थोड़ा और, ये जो है लोभ, ये मूर्ति पूजा है। तो इन अफेक्ट जो फॉल्स प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल है, वो तो मूर्ति पूजा को ही पैदा कर रही है। लोग परमेश्वर को देते पता कैसे हैं? जैसे लॉटो लॉटरी खेलते हैं। और मैंने हिस्ट्री पढ़ी है, मैंने दुनिया घूमी है भाई और बहनों, मैंने बहुत बड़ी बड़ी मिनिस्ट्रीज देखी हैं, उनका फल देखा है, जिनके अंदर लोगों ने पैसा बीजते रहे 30-30, 40-40 साल, और लोग कंगाल हो गए, उनका जीवन बदला नहीं, वो धनी नहीं हुए। प्रॉमिस तो ये किया गया था कि मिलियनेयर बिलियनेयर एनॉइंटिंग आएगी। मैं ये मानता हूँ परमेश्वर को बोने से परमेश्वर आपको प्रॉस्पर करता है, मैं मानता हूँ, वचन में लिखा है, प्रॉस्पेरिटी है कलाम के अंदर, बरकतें हैं कलाम के, अद्भुत हैं, अनमोल बरकतें हैं, ऐसी हैं कि आपके घर में रखने की जगह नहीं होगी, ये कलाम कहता है। लेकिन भाई और बहनों, जब आपका जीवन सही है प्रभु के साथ, जब आप प्रभु की वाचा में चल रहे हैं, प्रभु की आज्ञाओं में चल रहे हैं, प्रभु के वचनों में चल रहे हैं, परमेश्वर के जिंदा सच्चे कलाम के अंदर कायम है, परमेश्वर प्रॉस्पर करेगा, आपको फलवंत करेगा, शिरोमणी करेगा, पूछ नहीं सिर बनाएगा, अपने स्वर्ग के उत्तम भंडारों को खोल के उत्तम आशीषों की वर्षा करेगा, यहाँ तक कि आपके घर में रखने के लिए जगह नहीं होगी। वो आपको डिफेंड करेगा, आपके शत्रुओं को मारेगा, वो आपको सफल करेगा, आपके हाथों को सफल करेगा, आपके खेत पर आशीष देगा, आपके जानवरों के पेट के फल पे आशीष देगा, आपके आपकी पत्नी के गर्भ के फल के ऊपर आशीष देगा, आपकी औलाद धन्य होगी, जयवंत होगी, आपकी संतान यशस्वी होगी, आपकी संतान पे वो गरिमा का मुकुट रखेगा, वो शत्रुओं के फाटकों के ऊपर प्रबल आएंगे, आप शिरोमणि ठहरेंगे, ये वायदे हैं। लेकिन अगर आप प्रभु की आज्ञाओं को माने, प्रभु के पीछे चलें, प्रभु को ढूंढें, आप प्रॉस्पेरिटी के पीछे मत भागें, प्रभु के पीछे भागें। दुनिया के लोहा लंगड़ के पीछे मत भागे,
अपनी भक्ति को इंस्ट्रूमेंट मत बनाएं परमेश्वर से मटेरियल चीजें खींचने के लिए। कई लोगों का जीवन ऐसे होता है कि जैसे वो भक्ति कर रहे हैं प्रभु की, लेकिन परमेश्वर से मटेरियल बरकतें वो खींचना चाहते हैं और वो सोचते हैं वो बहुत स्मार्ट हैं, वो परमेश्वर में से खींच लेंगे ये चीज़ें। ये कल्ट है, ये शैतानी काम है, ये मूर्ति पूजा है जो कुलिसियों की पत्री 3:5 में लिखी है, लोलुपता, एवरिस, लोभ। ये मूर्ति पूजा जब आप करोगे तो क्या लिखा है, आइए लौट के जजेस की पुस्तक में, न्यायियों की पुस्तक में आ जाइए, 10:13, न्यायियों 10:13 क्या कहता है प्रभु? प्रभु कहता है, येट ई हैव फॉरसेकन मी, तुमने मुझे त्यागा, एंड सर्व्ड अदर गॉड्स, वेयरफॉर आई विल डिलीवर यू नो मोर, मैं तुम्हें छुड़ाऊंगा नहीं क्योंकि तुम दूसरे देवताओं की पूजा कर रहे हो। जो लालच है ना, लालच, लोभ, ये भी मूर्ति पूजा है। इसलिए यूहन्ना अपनी पत्री में लिखता है, हे प्यारे बच्चों, अपने आप को मूर्तियों से बचाओ। वो विश्वासियों को लिख रहा है पत्री और उन्हें कह रहा है, हे मेरे प्रिय बालको, अपने आप को मूर्तियों से बचाओ। हालेलुया। 14 पढ़े, गो एंड क्राई अन टू द गॉड्स विच ई हैव चोजन, लेट देम डिलीवर यू इन द टाइम ऑफ योर ट्रिबुलेशन। ये ट्रिबुलेशन है, पढ़िए, ट्रिबुलेशन। न्यायियों 10:13-14, ट्रिबुलेशन में फंस गए हैं लोग। अब उन देवताओं को पुकारो जिनकी तुमने सेवा की है, पैसे की सेवा की है ना, बहुत इकट्ठा किया है, पुकारो पैसे को। मैंने भाई और बहनों लोगों को देखा है दुनिया में, मैंने प्रार्थना की है लोगों के लिए, ऐसे लोग हैं जो चेक रख देंगे आगे साइन करके और बोलेंगे प्रार्थना कर दो, आपने जो भरना है भर लो, हमारे लिए प्रार्थना करो हम चंगे हो जाएं। पैसे से नहीं खरीद सकते आप, स्वर्ग का परमेश्वर बिकाऊ नहीं है कि उसे आप पैसे से खरीद लें। क्या दोगे आप उसे? आप तो जगत में आए थे, नंगे थे, छोटे से थे, चिल्ला रहे थे। अगर आप ना चिल्लाते ना तो डॉक्टर परेशान हो जाते, आप चिल्लाए, अगर आपकी माँ अपने सीने से आंचल से ना लगाती आप मर जाते। किस चीज का घमंड कर रहे हो? कौन, कितने पैसा, कितने रियल एस्टेट, कितने बंगले, कितनी गाड़ियां, किस चीज का घमंड है? आज अपना घमंड तोड़ें प्रभु के आगे, विलाप करें, उससे कहें हमने मूर्ति पूजा की है डॉलर से प्यार करके। हमें चर्चों में ऐसा ही सिखा दिया गया कलाम, वो झूठा कलाम था। हम तेरे सच्चे कलाम की ओर मुड़ते हैं, हम पे दया कर प्रभु, हम पे कृपा कर, हमारा पर्सपेक्टिव सही कर, हमारा जो थॉट है, हमारी आइडियोलॉजी सही कर अंदर से। तू ही हमारे जीवन का आधार है, हम तेरी शरण में आते हैं, हम तुझे पुकारेंगे, तू हमें छुड़ाएगा। खुदावन, खुदावन कहता उनको बोलो उनके देवते छुड़ा लें, मैं नहीं छुड़ाऊंगा। अब मैं बताना चाहता हूं यहोवा छुड़ाता किन्हें है। पढ़िए 1 सैमुएल की पुस्तक निकालें, 1 सैमुएल 26, 1 सैमुएल 26। हालेलुया। 1 सैमुएल 26 उसका 23-24, 1 सैमुएल 26:23-24 सुने क्या कहता प्रभु। द लॉर्ड रेंडर टू एवरी मैन हिज राइचियसनेस, क्या देखता है परमेश्वर हमारे में? राइचियसनेस देखता है, कि हम राइचियस जीवन जी रहे हैं, हम सही जीवन जी रहे हैं वचन की रोशनी के अनुसार, परमेश्वर की आज्ञाओं के अनुसार हमारा चाल चलन है, हमारा नैतिक जीवन है, हमारा व्यवहारिक संसारिक जीवन परमेश्वर के कलाम के मुआफिक है, परमेश्वर के वचन की वैल्यूज हमारी लाइफ में हैं, हमारी फैमिली लाइफ में, हमारा बिजनेस लाइफ में, हमारी सोशल लाइफ में, हमारी फाइनेंशियल लाइफ में, हमारी मॉरल लाइफ में, हमारी स्पिरिचुअल लाइफ में परमेश्वर के कलाम की वैल्यूज हैं या नहीं है, या आप केवल दिखावा करते हो, संसार के काम करते हो, चलाकी से, चतुराई से, ठगी, सब चीज़ें इस्तेमाल करते हो दुनिया में, झूठ भी बोल लेते हो, ठगी भी कर लेते हो, लोगों को लूट भी लेते हो, अपना अवसर भी पाल लेते हो और हालेलुया प्रेज द लॉर्ड भी करते हो। द लॉर्ड रेंडर टू एवरी मैन हिज राइचियसनेस, परमेश्वर आपको
आपकी रास्तबाजी, ये यीशु मसीह की रास्तबाजी नहीं है, सुन ले ध्यान से। एक यीशु मसीह की राइचियसनेस है जो हमें मिली है, उस राइचियसनेस से हम राइचियस बना दिए गए हैं। लेकिन वो राइचियसनेस जो जीसस ने हमें दी है, वो हमें जैसे एक बाप अपने बेटे को, मान लो एक करोड़ रुपया देता है एक बाप अपने बेटे को और उसे कहता है इसे बिजनेस कर, ये कैपिटल तुझे दिया अपना बिजनेस शुरू कर इससे। तो यीशु मसीह की राइचियसनेस हमें मिली, हमें दे दी गई सेंत मेंत में, हम उसके लायक नहीं थे, हम उस राइचियसनेस को कमा नहीं सकते थे, अर्न नहीं कर सकते थे, डिजर्व नहीं करते थे, वो यीशु मसीह के लहू के द्वारा हमें मिल गई उसकी राइचियसनेस। अब यीशु मसीह की धार्मिकता से, राइचियसनेस से आपने धर्मी जीवन जीना है रोज। ये अमेरिकन गॉस्पल ने नहीं सिखाया लोगों को, ये तो सिखा दिया इम्प्यूटेड राइचियसनेस, लेकिन ये नहीं सिखाया दैट यू हैव टू लिव अ राइचियस लाइफ एवरी डे। हालेलुया, सुने ध्यान से, परमेश्वर कैसे न्याय करेगा? ही विल रेंडर मैन हिज राइचियसनेस, नॉट गॉड्स राइचियसनेस। कितना धर्मी जीवन आपने जिया, कितना पवित्र जीवन आपने जिया, कैसे प्रभु के लिए समर्पित था आपका जीवन, कितना प्रभु के भय में आप चले, कितना परमेश्वर की आज्ञाओं का आपने पालन किया। लिखा रेंडर हिज राइचियसनेस एंड हिज फेथफुलनेस, कितने वफादार थे आप। फॉर द लॉर्ड डिलीवर्ड दी इन टू माई हैंड्स टूडे, बट आई वुड नॉट स्ट्रेच फोर्थ माइन हैंड अगेंस्ट द लॉर्ड्स एनॉइंटेड। ये राजा दाऊद बात कर रहा है शाऊल की, और क्या कह रहा राजा दाऊद, यहोवा कैसे इंसान को क्या करता है, कैसे तोलता है उसकी राइचियसनेस से, उसकी फेथफुलनेस से। और 24 वचन पढ़े, एंड बिहोल्ड एज thy लाइफ वॉज मच सेट बाय दिस डे इन माइन आईज, सो लेट my लाइफ बी मच सेट बाय इन द आईज ऑफ द लॉर्ड एंड लेट हिम डिलीवर मी आउट ऑफ ऑल ट्रबल्स। यहोवा ट्रबल में से, ट्रिबुलेशन में से, संकट में से, सकेती में से, मुश्किलों में से किन्हें छुड़ाता है, किन्हें छुड़ाता है, जो धर्मी और वफादार हैं। जब आपको अफ्लिक्शन आएगी, एनिमी आपको बिसीज कर लेगा चारों तरफ से, डिस्ट्रेस आएगी आपके जीवन में, ऑपरेशन के पैंग्स आएंगे, पीड़ाएं उठेंगी, आप एक जगह फंस जाओगे, मुसीबत के अंदर घिर जाओगे, एक बहुत तंग जगह के अंदर आप होंगे, शत्रु आपके विरुद्ध में आएगा, आंसू आपकी आंखों में होंगे, ट्रबल और मुसीबत होगी, चारों ओर सौरव होगा आपकी लाइफ में, तब परमेश्वर आपकी धार्मिकता के करके आपको बचाएगा, यदि आप प्रभु के संग सही जीवन जी रहे हैं। वो ट्रिबुलेशन में से बचाएगा। पढ़िए एक वचन जल्दी से मेरे साथ, जिर्मिया नबी की पुस्तक, प्रॉफिट जर्माया चैप्टर नंबर 30, जर्माया 30 अध्याय, और मैं उसका आपके लिए पढ़ता हूँ 5 से, जर्मिया 3 के 5 से, सुनते जाइए, जर्मिया 3 के 5 से 9 तक सुने। फॉर दस सेथ द लॉर्ड, वी हैव हर्ड अ वॉइस ऑफ ट्रेम्बलिंग, ऑफ फियर एंड नॉट ऑफ पीस, आस्क ई नाउ एंड सी वेदर अ मैन डोथ ट्रेवेल विद अ चाइल्ड, वेयर फोर डू आई सी एवरी मैन विद हिज हैंड्स ऑन हिज लॉइंस एज अ वुमन इन ट्रेवेल एंड ऑल फेसेस आर टर्न्ड इनटू पेलनेस। इसराइल के ऊपर विपत्ति आई है, पुरुषों का हाल ऐसा है जैसे औरत को जच्चा की पीड़ें उठती हों, उनके कमर पे हाथ है, उनके चेहरे जो हैं पीले हो गए हैं डर के मारे। अलास फॉर दैट डे इज ग्रेट सो दैट नन इज लाइक इट, इट इज इवन टाइम ऑफ जेकब्स ट्रबल बट ही शैल बी सेव्ड आउट ऑफ इट। भयंकर समय है, कष्ट का समय है, लेकिन यहोवा यकूब को इस पीड़ा में से निकालेगा। फॉर इट शैल कम टू पास इन दैट डे सेथ द लॉर्ड ऑफ होस्ट दैट आई विल ब्रेक द योक फ्रॉम ऑफ हिज नेक एंड आई विल बर्स्ट दाई बॉन्ड्स एंड स्ट्रेंजर्स शैल नो मोर सर्व देमसेल्व्स ऑफ हिम बट दे शैल सर्व द लॉर्ड देयर गॉड एंड डेविड देयर किंग हुम आई विल रेज अप अनटू देम। क्या कहता प्रभु, वो गैर कौमों की सेवा करते हैं, अन्य जाति के राजाओं की सेवा करते हैं, दूर दूर के देशों में गुलाम बन के चले गए हैं, पर प्रभु कहता है मैं उनका जुआ तोड़ूंगा। ये जुआ कैसे टूटता है, मैंने आपको बताया यशाया 10 के 27 में, भाई और बहनों जतूनों को क्रश किया जाएगा,
सताओ, क्रश, प्रेसिंग, प्रेसिंग के बाद तेल निकलेगा अद्भुत, अलौकिक तेल, वो तेल ही जुआ तोड़ता है। इसी का जर्मिया 30 का 10-11 पढ़ें, वेयरफॉर फियर थाउ नॉट ओ माय सर्वेंट जेकब सेथ द लॉर्ड, नीदर बी डिसमेड ओ इज़राइल, फॉर लो आई विल सेव दी फ्रॉम अफार एंड थाई सीड फ्रॉम द लैंड ऑफ देयर कैप्टिविटी, एंड जेकब शैल रिटर्न एंड शैल बी इन रेस्ट एंड बी क्वाइट एंड नन शैल मेक हिम अफ्रेड, फॉर आई एम विद दी, हालेलुया, सेव द लॉर्ड टू सेव दी, दो आई मेक अ फुल एंड ऑफ ऑल नेशंस, विदर आई हैव स्कैटर्ड दी, येट आई विल नॉट मेक अ फुल एंड ऑफ दी। प्रभु कहता है जिन जिन देशों में मैंने तुम्हें तितर बितर किया, जो जो देश तुम्हें गुलाम बना के ले गए, चाहे मैं उन देशों का अंत कर दूंगा, उन्हें सजा दूंगा, लेकिन फिर भी तुम्हारा अंत नहीं करूंगा, बट आई विल करेक्ट दी इन मेजर एंड विल नॉट लीव दी ऑल टूगेदर अनपनिश्ड। सुन लीजिए 11 वचन, मैं तुझे ताड़ूंगा, सीधा तुझे करूंगा, रॉड तुझे लगाऊंगा और अनपनिश्ड नहीं जाने दूंगा, अनपनिश्ड नहीं जाने दूंगा। क्या लिखता है इब्रानियों की पत्री वाला? इब्रानियों की पत्री वाला ये कहता है कि जो असली औलाद है उसको पिता ताड़ता है। देखिए मेरे 3 बेटे हैं, मैं उन्हें ताड़ता हूं, मेरे पड़ोसियों के बेटे मेरे घर में आते हैं, मैं उनको नहीं ताड़ता क्योंकि मेरा राइट नहीं है उन्हें ताड़ने का, वो मेरी औलाद नहीं है। तो क्या लिखता है इब्रानियों की पत्री वाला? इब्रानियों की पत्री वाला लिखता है, बहुत सख्त शब्द हैं, वो कहता अगर यहोवा की ताड़ना तुम्हारे ऊपर नहीं आ रही तो तुम, उर्दू की बाइबल में लिखा, हराम की औलाद हो, यू आर इलेजिटिमेट चाइल्ड, यू आर नॉट वन ऑफ हिज, यू आर इलेजिटिमेट चाइल्ड, बट इफ ही विल स्पैंक यू, if he will punish you, if he will correct you, if he will put you into tribulation, tribulation है भाइयों और बहनों मसीह का मार्ग। मत्ती 7:14 पढ़ लें, थिलीबो हुडोस, ये मार्ग है जहां पे आपकी कटाई शटाई होगी, रोज होगी, डेली होगी। मेरी वो करता है, मैं आनंदित होता हूं, मुझे करेक्ट करता है, मुझे ताड़ता है, मुझे शुद्ध करता है, मुझे धोता है, मुझे बुद्धि देता है, ज्ञान देता है, अपने मार्गों पे चलाता है प्रतिदिन, क्योंकि वो मेरा डैडी है, मैं उसका बेटा हूं। हालेलुया। तो भाई और बहनों, जब आप पराए देवताओं की पूजा करने लगोगे तब वो आपको छुड़ाएगा नहीं, वो कहता तुम उसे पुकारो वही तुम्हें छुड़ाएगा, लेकिन वो आपके अंदर तेल पैदा करेगा। कब? जब आपको प्रेस किया जाएगा, क्रश किया जाएगा, तो ऑयल निकलेगा शिमेन, हालेलुया, वो ऑयल जुआ तोड़ेगा। बहुत सारे लोगों के जीवन से जुआ टूटता क्यों नहीं है? विश्वासियों के जीवन से अंदर उनके बॉन्डेज रहती हैं, अंदर उनके हवस होती है गंदे कामों की, वो बॉन्डेज में होते हैं पोर्नोग्राफी की, रात को गंदी तस्वीरें देखते हैं, वो स्त्रियों को गलत दृष्टि से देखते हैं, स्त्रियां पुरुष को गलत दृष्टि से देखती हैं, उनके अंदर कई और तरह की गंदी चीज़ें होती हैं जीवन में जो नहीं होनी चाहिए, और वो उसके ऊपर जयवंत हो नहीं पाते, विजय पा नहीं सकते, उसके विरुद्ध में लड़ते हैं, संकल्प लेते हैं, लेकिन फिर शैतान उन्हें गिरा देता, मल्ल युद्ध में ढा लेता है। क्यों भाई और बहनों? वाय, क्योंकि आप परमेश्वर के कलाम को ट्रेजर नहीं करते अंदर। आपको, हमें एक लाइफ जीनी पड़ेगी डिसिप्लिन की परमेश्वर के आगे, हालेलुया, परमेश्वर के पथ पे चलना पड़ेगा और अपने जीवन को ढालना पड़ेगा परमेश्वर की विधियों, परमेश्वर की आज्ञाओं के अनुसार, हालेलुया। अभी मैं देख रहा हूं बहुत से लोगों को, आप जो लोग पिछले कई महीनों से जुड़े हो, कई लोग तो वफादारी से प्रभु के वचन को सुनते हैं, कई लोग कैविलियरली लेते हैं, मुझे पता लग जाता है। बहुत से लोग हैं जो कलाम को लिख रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, बहुत से लोग मुझे गवाहियां भेजते हैं, कुछ ऐसी पर्सनल गवाहियां हैं जो मैं शेयर भी नहीं करना चाहता, कैसे लोगों की मॉरल लाइफ चेंज हुई, कैसे वो इमोरालिटी में थे वो छुट गए, पासवान, पासवानों की बीवियाँ, कई लोगों की टेस्टिमनी मेरे पास आती है कि आपके इन वचनों को सुन के हमारा जीवन बदला। पासवान हैं जिन्होंने बीडी की हुई है, वो कहते हैं हमने 5 साल स्टडी की, हमें 5 सालों में
कुछ नहीं मिला जो आपके 10 वीडियोस को देख के हमने सीख लिया। 5 सालों में हमें कुछ नहीं मिला। बीडी की एमटीएच किया बट वी डिडंट गेट एनीथिंग। व्हाट यू टॉट इन 10 वीडियोस हमने सीख लिया बहुत कुछ। तो भाई और बहनों, बहुत से लोगों का जीवन बदल रहा है। पुरुषों के जीवन गंदे कामों से निकल गए, नशों की कैद से आजाद हो गए। अभी मेरे को सुबह पासवान ने फ़ोन किया, परसों मैं एक जगह मीटिंग करने गया था, वहाँ पे एक लेडी आई। वो लेडी एक चर्च में फेथफुली जाती थी, हमारे इधर पंजाब में चर्च है, और पादरी साहब ने उसके ऊपर बड़ी नबूवतें की थी, भविष्यवाणियाँ। वो औरत उस मीटिंग में आई और उसके अंदर बदरू थी, दुष्ट आत्मा। तो पासवान जी ने कहा ये चली गई है, लेकिन उस दिन 3-4 रोज पहले जब वो मीटिंग में आई, उस मुझे प्रभु ने बता दिया इसके अंदर गंदी आत्मा है। और मैंने उसको झिड़का, केवल 2 मिनट लगे, बदरू निकल गई। हमने कोई उसका वीडियो नहीं बनाया। वो औरत टेढ़ी हो रही थी, डिंगी हो रही थी, ऐसे वैसे हो रही थी, वो वल्गर सा वीडियो लगेगा उससे डाल के हम फेसबुक पे डालें और अपनी मार्केटिंग करें। वो औरत इंस्टेंटेनियसली डिलीवर हुई और उसने टेस्टमनी दी कि मैं अब 3-4 रातों से चैन से सो रही हूँ, मुझे कोई ऑपरेशन नहीं है, मैं बिल्कुल आज़ाद हूँ। और मैंने उसे बताया, बहन तुझे भविष्यवाणियों की नहीं, तुझे स्वर्गीय बुद्धि की ज़रूरत है, बुद्धि मांग प्रभु से। और एक फैमिली थी वहाँ पे जो कन्वर्ट हुई सिखों में से, और पास्टर जी ने मुझे बताया कि 3-4 रोज पहले वो भाई किसी की गाड़ी चलाता था, ट्रक ड्राइवर था, ट्रैक्टर चलाता था। वो जो लोग थे जिनके लिए काम करता था, वो ड्रग्स बेच रहे थे, चिट्टा होता जो, उस वो बेच रहे थे, और पुलिस उन्हें पकड़ के ले गई चंडीगढ़, और उस बंदे को भी ले गई 2 दिन बाद। और हमने उसके लिए प्रार्थना की 3 दिन पहले प्रभु से। मुझे मालूम था वो गरीब लोग हैं, बहुत गरीब लोग हैं। उनके घर में हम क्विल्ट भी मैं लेके गया था, रजाइयाँ उनके पास नहीं थी, 4 साल पहले सर्दी जब थी उनको देकर आए थे। तो भाई और बहनों, बेडिंग और क्विल्ट्स देकर आए उन्हें। तो भाई और बहनों, वो बंदा परसों रात छुट के आ गया, अगेंस्ट एवरी ऑड। चंडीगढ़ बड़ा पुलिस पकड़ के लेके गई थी मेजर स्टाफ कोई, बट द लॉर्ड डिलीवर्ड दैट मैन। द लॉर्ड जस्ट पुट कंपैशन, आई क्राइड बिफोर द लॉर्ड एंड प्रेड लॉर्ड दैट यू सेट हिम फ्री। हालेलुया। तो बड़े अद्भुत काम, चंगाइयां लोगों को मिल रही हैं, वचन सुनते सुनते चंगा हो रहे हैं लोग। मुझे चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, कैंसर को डांटता हूँ, मिर्गी को डांटता हूँ, गुर्दों की बीमारी को डांटता हूँ, मैं सिर्फ यीशु मसीह के नाम की घोषणा करता हूँ। हालेलुया। यीशु मसीह का नाम काफ़ी है, मोर देन इनफ, मोर देन वी नीड। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हम तेरा धन्यवाद करते हैं खुदावन, तू जो अद्भुत काम करता है। ये हम अपनी और लोगों का ध्यान अट्रैक्ट नहीं करना चाहते कि लोग हमें देखें खुदावंद कि हम कितने ख़ास हैं, और उसके ऊपर हम कैपिटलाइज करें, उस बुनियाद पे अपनी सेवकाई बनाएं। ऐसा विच क्राफ्ट नहीं करते हम खुदावंद, हम तो तुझे जलाल देते हैं। हम प्रभु जानते हैं ये सब काम करने वाला तू है। हम तो प्रार्थना करते हैं वो अद्भुत काम, चमत्कार हेवन से खुदावंद, वो प्रेयर्स को सैंक्शन तो तू ही करता है खुदावंद। ये तेरे काम है, तेरी सामर्थ है खुदावंद, तेरा पराक्रम है। तू महान है यहोवा, सनातन काल के यहोवा, तेरा पराक्रम कितना महान है। तू धन्य है परमेश्वर, हम तुझे जलाल देते हैं। किसी बात में हम अपनी तरफ लोगों का ध्यान नहीं खींचेंगे, किसी बात में भी खुदावंद हम अपनी ओर ग्लोरी आकर्षित नहीं करेंगे। हम शाइन नहीं करना चाहते इस फेक ग्लोरी में। ये फेक नहीं है, ग्लोरी तो तेरी है, लेकिन मनुष्य जब इसे हैंडल करता है तो ये खुदावंद स्ट्रेंज फायर हो जाता है, स्ट्रेंज फायर। हालेलुया। अबीहू एंड नेदब, दे गॉट किल्ड बिकॉज दे वर ब्रिंगिंग बिफोर द लॉर्ड स्ट्रेंज फायर। लॉर्ड, वी वॉन्ट वॉक इन योर फायर, इन द प्रेशियस एंड होली फायर ऑफ योर स्पिरिट। तेरा धन्यवाद खुदावंद, तेरे नाम की महिमा। प्रभु हम तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, तेरे नाम को सजदा करते हैं खुदावंद। ये उपवास का दिन तेरे चरणों में, एक एक जन को जिन्होंने उपवास रखा है खुदावंद, अपना कृपा का बड़ा हाथ बढ़ा के उन्हें छूना खुदावंद जी। एक एक घराने को बरकत देना। जितने लोग इस समय ऑनलाइन है खुदावंद, इन्हें अपने लहू के साए के नीचे रखना। अगर कोई रोगी है, बीमार है, मांदा है, छू के चंगा करना खुदावंद। खुदावंद यीशु मसीह, तेरे लोगों के जुए तोड़, बंधन तोड़, तेरे लोगों के अंदर कलाम की रोशनी मशाल की तरह खुदावंद, बड़ी लौ की तरह चमकने पाए।
हालेलुया। और ये लोग खुदावन रूहों को जीते, तेरा सच्चा कलाम बांटे खुदावन, अंधकार की दुनिया में रोशनी की मानन चमके। जब खुदावन अनदर जीसस, अनदर गॉस्पल, अनदर स्पिरिट को प्रीच किया जा रहा है, तेरे लोग क्रूस पे चढ़ाए मसीह को प्रेजेंट करें। हालेलुया, तेरे लहू की जय हो, तेरे नाम की महिमा हो। ये सारा दिन तेरे हाथ में देते हैं, तेरी हजूरी में बने रहने के लिए हमें अभिषेक कर खुदावन, यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमेन। हालेलुया। मैं 2 बजे एग्जैक्ट फिर लौटूंगा, 2 o'clock, इट इज़ 11:05, 12:12, 3 आवर्स के बाद। तो जो जो जुड़ सकते हैं प्लीज़ 2 o'clock फिर जुड़ जाइए, हम प्रार्थना करेंगे। और उसके बाद 6 in the evening फिर हम प्रार्थना करेंगे और प्रभु भोज करेंगे। आप प्रभु भोज लीजिएगा। हालेलुया। और कल का दिन हम फास्टिंग नहीं करेंगे, लेकिन कल का दिन इसी तरह 3 बार प्रार्थना करेंगे, और परसों हम फास्ट करेंगे, और फीस्ट ऑफ टैबरनेकल को सेलिब्रेट करेंगे फास्टिंग के बाद। और आप अपनी अगर कोई भेंट प्रभु को अर्पण करना चाहें फीस्ट ऑफ टैबरनेकल के समय, तो आप अपनी भेंट परमेश्वर को चढ़ाइए। मैं उस दिन विशेष प्रार्थना करूँगा कि परमेश्वर स्वर्ग के झरोखे खोले, हालेलुया, और परमेश्वर लोगों को आपकी जो ब्लेसिंग शैतान ने ब्लॉक की हैं वो खुलें, आपकी लाइफ में आपकी प्रार्थनाओं को जो जैमर लगाए हैं सटैनिक फोर्सेस ने वो खुल जाएं, आपकी पिटीशंस जो हेवन में गई हैं एंड दे हैव गॉन इनटू कोल्ड सैचल, मे दे बी अनलीश्ड इन द नेम ऑफ जीसस ऑफ नैजरेथ, मे एवरी इम्पेडिमेंट बी रिमूव्ड। उसके लिए विशेष हम प्रार्थना करेंगे हम सब। मैं भी परमेश्वर को अर्पण करता हूँ भेंटें पर्वों में, यहोवा के आगे उपहार भेंटे चढ़ाएंगे। हालेलुया। और परमेश्वर, हालेलुया, रियल प्रॉस्पेरिटी से हमें प्रॉस्पर करेंगे। हालेलुया। द लॉर्ड ब्लेस यू। परमेश्वर आप सबको बड़ी बरकत दे। 2 o'clock मैं आपसे मिलूँगा। सबको जय मसीह की।